हाय फ्रेंड्स, जो हमारे साथ जो पेशेंट है इनको पहले स्कोलोसिस था। आपने प्रीवियस वीडियोस में देखा भी होगा कि इनका स्कोलोसिस करेक्ट करा था। स्कोलोसिस जनरली स्पाइन के टिल्ट होने की वजह से होता है। तो ये हमारे गलत पोस्चर बैठने की वजह से भी हो सकता है और फ्रॉम कंजेनाइटल यानी कि बचपन से भी हो सकता है। और इसको करेक्ट करने का एक ही तरीका है, कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट या फिर सर्जिकल इंटरवेंशंस होती हैं। अगर आप सर्जिकल इंटरवेंशन की तरफ नहीं जाना चाहते तो कायरोप्रैक्टिक अलाइनमेंट से इसको करेक्ट करा जा सकता है। अभी इनकी कॉन्सिक्यूटिव मेंटेनेंस सेटिंग है। इनका अब करेक्ट हो चुका है। जनरली लाइफस्टाइल और गलत पोस्चर बैठने से कुछ वर्टिब्रा फिर से मिसअलाइंड हो सकती है। तो उसको करेक्ट करने के लिए हमें इसको रीसेट करना पड़ता है। रीसेट से ये मेंटेन भी रहेंगे और वापस इनको स्कोलोसिस में जाने की चांसेस कम है। तो इनका एक बार री एग्जामिन करते हैं, फिर देखते हैं कि कैसे बेटर करा जा सकता है। लेट जाइए। इनको एक बार री एग्जामिन कर लेते हैं। रीएसएस में इनका पेल्विक काफी बैलेंस फॉर्म में है और हल्का सा बहुत माइनर सा राइट साइड पे है इलियम है इस समय। जो इनकी पैरास्पाइनल मसल है थोरैक्स के पास में, वो थोड़ी सी स्टिफनेस में आई है। और इनका जो T6 वर्टिब्रा है ये जनरली रोटेटेड है टुवर्ड लेफ्ट साइड। नेक काफी रिलैक्स्ड है और अलाइंड है। हल्का सा C7 वर्टिब्रा मिस अलाइंड है। तो इनको अलाइन करते हैं। इस साइड करवट ले लो आप मेरी तरफ। आगे रिलैक्स लूज। उस साइड करवट ले लो। रिलैक्स लूज। बहुत बढ़िया। उल्टे लो। अब इनकी C7 वर्टिब्रा अलाइन करते हैं। C7 अलाइन करते ही इनकी जो पैरास्पाइनल मसल थी काफी रिलैक्स हो गई। सीधे लेट जाइए। सिर पर रिलैक्स लूज। रिलैक्स। बैठ जाइए। पैरों से थोड़ा सा आगे। सिर के ऊपर हाथ रखो। तो फ्रेंड, अलाइनमेंट के बाद हमें कुछ कॉन्सिक्यूटिव मेंटेनेंस सेटिंग्स चाहिए होती हैं जिससे वो रीअलाइन रहता है और पोस्चर को करेक्ट करना होता है, जो बहुत जरूरी है उसको मेंटेन करने के लिए। थैंक यू।